वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जिसका नाम है लाजमी और मैंने वो गाना लिखा है एंड आई एम ऑल्सो फीचरिंग इन द सॉन्ग अलॉन्ग विथ सुमित भारद्वाज। ये सबसे पहला गाना है मेरा। इसके पहले मतलब कुछ कैसे क्या इंडस्ट्री में कैसे क्या हो गया था आपने काफी लिखा भी गाना है। हाँ, ये शुरुआत कैसे हुई, क्या कुछ सेंटर लुक भी क्या? मैं पोइट्रीज एंड स्टोरीज लिखती थी एंड फ्रॉम दोज पोइट्रीज I felt like we can make it more musical because poetry recital and music listening is two different ways of art. So I took my poetries to music and I met a very, very brilliant music director in Calcutta. He's a national award winner. He's a tabla placed, but he does great job. So I took my poetry to Mayuk Bhaumik in Calcutta and he added his music. And Kinjal Chatterjee, who's a very, very renowned singer, sang the song. And this is how beautifully it came out to be. And then we had Sumit come over from here and we videoed the song. And Sandy is the director who directed the song beautifully next to the beach. So overall, Lazmi came out to be this lovely, happy song that I'm very sure that all of you will enjoy listening to. मेरा कोई प्लान सेट नहीं था। इवन जब मैं लिख रही थी मुझे नहीं पता था मैं क्यों लिख रही हूँ। सो यू कैन से पीपल अराउंड मी इंस्पायर एंड देन कुछ आइडिया आता है एंड आपको कुछ इंकरेजमेंट मिलता है या आपको लगता है कि ये भी कर लेना चाहिए और आई एम यू नो एबल टू डू दिस। So one after one, I started making Lazmi in March and it is out here in November. So nothing was preset, it was all one after one. ये जो promotion हो रही है वो हमारी company कर रही है, M Sandhu Production, और हमारे support करने के लिए she is here and fellow Rasani, thank you so much, thanks for coming and again he started. Aruna is here. She's fantastic writer, fantastic model, actress. अभी अब यही बोलेंगे। नाम से बड़ी बात हो चुकी है। सर ये पहला गाना है सर आपका, ये चुनाव से करेक्टर से पहले हो चुकी है? नहीं, मेरा पहला गाना नहीं है ये। मेरे पहले काफ़ी गाने जो प्रोडक्शन हाउस से आ चुके हैं वो टी सीरीज से हैं, प्रोजेक्ट बाय आर कंपनी एम Sandhu Production, और ये होगा फोर्थ फिफ्थ सॉन्ग है फॉर अ प्रमोशनल। गाने एक्चुअली क्या है, शी इज़ फ्रॉम अमेरिका और हमारे यहाँ पर जो दोस्त हैं उन्होंने ये गाना हमें दिखाया। इन्होंने बोला कि आप इस गाने को प्रमोट कीजिए यहाँ पर मुंबई में, और उसको हमें गाना पसंद आया और उसको लेके हम प्रमोट कर रहे हैं। कुछ नहीं, आंखें खुली रह गई ऐसे करके। मैम आप बताइए, आप यहाँ पर आए इनिशिएटिव के लिए क्या कहना चाहेंगे? सच में गुड ऑर्गेनाइजेशन, गुड सॉन्ग, व्हाट यू वांट। सो मैं यही, आपने जब पूछा कि आप अपने बारे में बताएं, मैं ये बोलने वाली थी कि इनके बारे में बताना कि बड़े, ये तो मतलब हाँ सब जानते हैं। और मैं इसे आई बिकॉज आई हैव ऑलवेज बीन अ फैन ऑफ हिज सिंगिंग। He's one of my dearest friends and a very, very big fan of his singing, his voice. And I'm here to wish them all the very best for this project. Do wonders. Thank Saare you. Saare log music videos bana rahe and I'm wishing you millions. Thank you. Yeah. And they're looking so beautiful on the poster. Yes. So he's wishing you both all the very best. Thank but you. By the way, I am not in the poster. Hey. Yes. Yes.
not me. That's a myth. But you will soon see us together in the post. Yes, I'm waiting for that. You will. ये तो नाइंसाफी है. नाइंसाफी है. तो इनको पकड़ो फिर. Very soon, very soon. अगस्त में मिले थे बॉम्बे में और ये गाना मुझे इन्होंने सुनाया था. So I'm one of the first person to listen to this song before we shot this, and everything happened so quick. जल्दी से शूट भी हो गया. Sumit got on board also, he was my brother, so unfortunately अभी नहीं है, but everything happened so quick, and I'm so thankful to her and you know the whole production, the team. It was so quick, and आज ये media launch है. I'm really happy, and I'd like to congratulate you and the entire team. Thank you so much. To Sumit in his absence. आप लोगों ने बहुत ही अमेजिंग काम किया है. हाँ ना? और गाना तो बहुत अच्छा था. इनफैक्ट द डे यू मेड मी लिसन टू द सॉन्ग, जिस दिन हम मिले थे उस दिन हम पार्टी किए, एंड उन्होंने हमको वो ही गाना गा के सुनाया, बिकॉज ही इज अ वेरी गुड सिंगर. सर, तब आपने गाना सुना था, आपका गाना देखा आपने? हाँ, अभी थोड़ा ब्रेक हो गया है. हाँ, मैं अभी लिरिक्स में इधर उधर नहीं करना चाहता, क्योंकि इनकी बहुत अच्छी, बहुत ब्यूटीफुल क्रिएशन है, सो आई डोंट वांट टू प्ले अराउंड विद दैट. बट नहीं, अभी अभी मैं अभी देख नहीं आया हूँ. एक्चुअली मैं ट्रैवल कर रहा था, तो मुझे पता लगा, सो आई केम, आई सॉल कंग्रेचुलेट. आई विल, आई एम येट टू सी दिस सॉन्ग, बट आई हैव हर्ड दिस सॉन्ग, इट्स ब्यूटीफुल. आई एम श्योर बहुत ही अमेजिंग काम किया. टीजर जरूर मैंने देखा है, इन बिट्स एंड पीसेज मैंने बिहाइंड द सीन देखा है, तो इट लुक्स वेरी प्रॉमिसिंग, और आप सबको भी बहुत अच्छा लगेगा. एंड अगेन ब्रिलियंट जॉब. और नेक्स्ट टाइम ही आपको गा के सुनाएंगे. आई एम ऋतु, शी इज संजय, एंड शी इज माय डियर सिस्टर. सॉन्ग इज जस्ट अमेजिंग. व्हेन शी रोट द सॉन्ग, एंड आई थिंक आई वाज द फर्स्ट पर्सन टू हियर द सॉन्ग, वी वर द फर्स्ट पर्सन टू हियर द सॉन्ग, एंड सिंस ऑगस्ट वी बीन हियरिंग इट बिफोर द वीडियो वाज मेड और एनीथिंग, सो इट्स लाइक अ बेबी फॉर अस ऑल्सो दिस सॉन्ग. सर के पास तो बिगेस्ट फैन. हाँ, गाना मैंने कई बार सुना है, और आई थिंक दिस इज वन ऑफ द बेस्ट सॉन्ग्स. एंड वंस द वीडियो इज रिलीज, यू विल सी द वीडियो, इट इज सो वेल शॉट, इट्स ब्यूटीफुली डन, एंड इट्स सो रोमांटिक. यस, आई हैव वॉच्ड द सॉन्ग, एंड इट्स ब्यूटीफुली डन. यानी इट्स लाइक अ वेरी नेचुरल थिंग, वेरी ब्यूटीफुली डन. Doesn't look like there are two artists playing together. It looks like it's one artist, one scenario, one story that is being played through and through. So it's very beautifully done. And it's a song that grows on you. आप जितना सुनेंगे ना, आप उससे उतनी मोहब्बत करेंगे. मीना बैनर्जी संतू. जी मीना. बताइए, कैसे प्रोडक्शन हाउस की शुरुआत हुई? किस चीज का? प्रोडक्शन हाउस की. कैसे गाना बोर्ड ऑन बोर्ड आया? मेरा प्रोडक्शन हाउस तो काफ़ी पहले शुरू हुआ था. इनका जो गाना आया, एक क्लोज फ्रेंड ने इनका गाना रिकमेंड किया था मुझे. मैंने सुना इनका गाना, मुझे बहुत अच्छा लगा, तो वी टोल्ड हर कि हम प्रमोशन करते हैं इस गाने का, क्योंकि गाना बहुत ही अच्छा है. जैसे कि आपने कहा कि आपका प्रोडक्शन हाउस काफ़ी पुराना है. जी, उसके वजह से आपका जी मेरा प्रोडक्शन तो पहले से ही पहुँच के टी सीरीज़ के साथ है, तो जितना भी अपने गाने रिलीज होते हैं, ये हमें हमारी प्रोडक्शन से रिलीज़ होता है, एम संधू प्रोडक्शन. बट हम अब कोशिश कर रहे हैं कि इनका गाना अब हर जगह, जहाँ जैसे मेरा प्रोडक्शन इट्स एवरीवेयर, आई वांट हर सॉन्ग टू गो एवरीवेयर. सो दैट इज़ द रीज़न वी आर हियर टुडे, टू प्रमोट हर सॉन्ग एंड प्रमोट हर एजेंसी, हर प्रोडक्शन हाउस, विच इज़ आई थिंक अरुणा आर्या गुप्ता. गाना बहुत अच्छा है, लेकिन गाना बहुत हिट जब करना होता है तो बड़े एक्टर को लिया जाता है. आपने किसे डिसाइड किया है कि इनको लेना है, क्योंकि गाना हिट करते हैं एक्टर भी चाहिए होते हैं? जी, ऐसा जरूरी नहीं है, ऐसे तो जरूरी नहीं है. दिल संधू पहले तो हिट तो नहीं था ना, बट अब तो हिट है ना, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि एक एक्टर को ही लेना है गाने में. आप भी तो नए आए थे. जी, जब मैंने नाम सुना था, मैंने गाना नहीं सुना था,
मैंने नाम सुना था, गाना नहीं सुना था. जब मैंने गाना सुना एंड आई थॉट परफेक्ट, द नेम वॉज परफेक्ट, बिकॉज गाना इतना अच्छा है, इतना ही अच्छा है, तो इससे ज़्यादा और बेटर नाम क्या हो सकता है. जो आज के पॉपुलर गाने हैं, जो इससे पॉपुलर गाने हैं, उनसे हटके क्यों कुछ जमाने की याद दिला रहा है कुछ क्या कुछ गाने में. इट इज आपने सुना अभी अभी चलाया था अभी. इट इज वेरी नाइस एंड इट्स हटके बोलने से. देखिए आजकल के ज़माने में ऐसा कुछ हटके नहीं है कि ये गाना हटके वो गाना. आज सब कुछ ही हटके है, हर गाना अपने जगह पे हटके है, इसलिए लोग गाना बनाते हैं ये सोच के कि ये हटके है. जैसे मैं अपने गाना बनाती हूँ अरुणा जी जी, आई थिंक शी इज़ प्रिटी टू गेट फीचर. थैंक यू. हाँ जी, वीडियो देखा, बहुत अच्छा है, इसलिए हमारे प्रोडक्शन ने ये हेडेक लिया है कि इनका गाना हम प्रमोट और करें और ज़्यादा करें, इसलिए आप लोग आए इधर इनको प्रमोट करने के लिए. अभी फ़िलहाल तो हम और गाना करेंगे नेटफ्लिक्स में. वी आर इंटरेस्टेड नेटफ्लिक्स, मे बी वील कोलैबोरेट विद हर ऑल्सो. आगे देखते हैं, फ्यूचर के बारे में किसी को कुछ नहीं पता, बट यस वी आर प्लानिंग. जैसे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, अभी तो डिसाइड नहीं हुआ है. अभी तो मैं बोल रही हूँ आपको कि हो सकता है, अभी मैंने ये नहीं बोला करेंगे, हो सकता है, बट फिलहाल अभी हम गाने में ध्यान दे रहे हैं. अभी फिलहाल इनके गाने में ध्यान दे रहे हैं, हमारे गाने में ध्यान दे रहे हैं. मैम चेष्टा भगत एनुअल गाने के बारे में आप पोस्टर देख सकते हैं, मैम कितनी सुंदर लग रही हैं और सर दिख नहीं रहे हैं, लेकिन वो भी बहुत गुड लुकिंग है. दिख तो रहे, मतलब वो आए नहीं है, यहाँ नहीं दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, लेकिन दोनों बहुत अच्छे लग रहे हैं और गाना भी बहुत अच्छा है. मैंने सुना है इट्स अ वेरी रोमांटिक सॉन्ग एंड बहुत अच्छे से पिक्चराइज हुआ है और इन्होंने एक्ट बहुत अच्छा किया है उसमें. इवन सुमित एक्टेड रियली वेल एंड या सारे आपने देख लिया गाना. अच्छा सबको दिखा दिया, इन्होंने नहीं देखा है. अच्छा अभी इनको अभी इन्होंने नहीं देखा, आप लोग भी देखेंगे तो आई एम श्योर आपको अच्छा लगेगा. बहुत ही खूबसूरत गाना है और बड़ा अच्छा गाना गाया है और जिस तरह से उसकी कहानी है वो बहुत बड़ी अच्छी लगी. जी जी, प्रोड्यूस भी करा है आपने, लिखा भी है और आई थिंक आप उसमें हाँ, तो सारी चीज़ें करी हैं. बहुत ही डिफिकल्ट काम है, डिफिकल्ट काम है, लेकिन बहुत अच्छा लगा देख. देखिए टैलेंट को ना कभी भी छुपाया नहीं जा सकता ज़्यादा दिन तक. सो शी इज़ वेरी टैलेंटेड, तो डेफिनेटली आई थिंक शी हैज ब्राइट फ्यूचर इन आवर इंडस्ट्री. आई विश ऑल द बेस्ट. वो सर का प्रोडक्शन हाउस नहीं है, वो हमारा प्रोडक्शन हाउस है. तो आज मैंने इनके साथ काम भी किया है और ही इज़ लाइक माई फैमिली, सो क्या बोलूँ उसके बारे में. बहुत सारी चीज़ें प्लान कर रहे हैं हम लोग, वेब सीरीज प्लान कर रहे हैं और अपने म्यूजिक वीडियोज कर रहे हैं. अभी लंदन नेक्स्ट मंथ, जहाँ पे हम लोग 5 गाने शूट कर रहे हैं टी सी टुगेदर. यस तो देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स. टाइटल लाजमी लिखा है, तो जब आपको मानो पड़ा कि लाजमी है लाजमी गाने का, तब क्या रिएक्शन था, क्या मानना क्या है? वो रिएक्शन ये था कि मैंने सोचा इसको देखना, इस गाने को बहुत लाजमी है. मैं बोलूँ जिम आधे जिम में छोड़ के ये हाँ ये सब बोलूँ. अब ये जिम कर रहे थे, आधे जिम से छोड़ के आए हैं. मैंने बोला जल्दी आऊँ, ठीक है, और ऐसे ऐसे बात है, हमारा गाना एक लॉन्च हो रहा है लाजमी, और बहुत फंटेस्टिक राइटर हैं, एक्ट्रेस हैं, मॉडल हैं, प्रोड्यूसर हैं, तो मैंने ऐसा बोला उनको, मैं भाई जल्दी आओ. तो ये बोले अभी मैं एक सेट रहता, मैं कहा नहीं मान रहा, आप आ जाओ. तो कहते ठीक है मैं आ रहा हूँ. तो ये आए, बहुत बहुत थैंक यू. इज़ माई ब्रदर, इज़ माई फैमिली, इज़ ऑलवेज सपोर्ट मी. एंड अभी हमने एक गाना भी साथ में किया था खुद गर्जे, बहुत अच्छा गया, बहुत हिट गया टी सीरीज से. और अभी हम और भी गाने प्लान कर रहे हैं, 5 गाने. हम नेक्स्ट मंथ लंदन जा रहे हैं, लंदन जाके हम शूट करके, और सारे गाने टी सीरीज से हैं.
Hi, I'm Nalini Negi and I want to congratulate the singer for their release. I mean, मैंने एक गाना The singer is not here. Yeah, the writer. I'm so sorry for my this. And मैंने गाना सुना है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है गाना. And I would like to tell all the viewers that please go and watch it. I think YouTube पे अब आ गया है, release हो चुका है. So yeah.